फॉरवर्ड, बैकवर्ड, फॉरवर्ड। तो गाड़ी को एक दफ़ा देख लेते हैं। बहुत ही प्यारी और ख़ूबसूरत दोस्तों दिख रही है, ज़बरदस्त क्वालिटी है, फिनिशिंग अच्छी हुई है दोस्तों इसकी, और वेरी चीप दोस्तों प्राइस में ये मिल जाती है, बहुत ही सस्ती है। बच्चों के लिए बहुत ही प्यारा और ज़बरदस्त गिफ्ट है। टायर भी दोस्तों इसके अच्छे हैं। नीचे की तरफ दोस्तों देखें तो यहाँ पे इसके अंदर बैटरीज को मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ। तो जल्दी से मैं इसकी टेस्टिंग को मुकम्मल करके दिखाता हूँ आप लोगों को। ये रिमोट है दोस्तों, तो हम इसकी जल्दी से टेस्टिंग करते हैं। ज़बरदस्त। अभी इसको बैकवर्ड कर रहा हूँ, फॉरवर्ड बैकवर्ड। बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी है दोस्तों, स्पीड भी काफ़ी अच्छी है इसकी। आहिस्ता आहिस्ता टर्न ले रही है दोस्तों। ज़बरदस्त। जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटे के बटन को लाजमी क्लिक करें ताकि आप लोगों तक हर तरह की वीडियो पहुंच सके। ज़बरदस्त। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में नए खिलौने के साथ। तब तक के लिए दोस्तों इस खिलौने को एंजॉय कीजिए। अल्लाह हाफिज़।